तो हेलो एंड हाय गाइस, आज हम फिर से आ चुके हैं एक न्यू ब्रांड वीडियो के साथ। तो जब तक के लिए हमारी वीडियो को देखते रहिए। तो यार गाइस, आज हम इस वीडियो में आपको ट्रैक्टर का चिट कोड बताने वाले हैं। आपने सही सुना, ट्रैक्टर का चिट कोड बताने वाले हैं। तो यार गाइस, ट्रैक्टर का चिट कोड जानने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हम 10 के सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा करीब है। जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दो यार। तो यार गाइस, आज हम इस गेम में आपको ट्रैक्टर का चिट कोड बताने वाले हैं। तो यार गाइस, इस गेम में तो ट्रैक्टर का कोई भी चिट कोड नहीं है। वैसे रोहित गेमिंग स्टूडियो का एक और गेम है जिसका नाम है इंडियन ट्रैक्टर ड्राइविंग 3D। तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। उसकी फ़ोटो दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। तो यार गाइस, ऐसी फ़ोटो है इस गेम की। तो आप इसमें जाके खेल सकते हो, 3D टाइप में ड्राइविंग कर सकते हो। तो जल्दी से जाओ और डाउनलोड करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जल्दी कर दो यार।